नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका अपना दोस्त नंदन और आप देख रहे हैं CNDC बाय नंदन। दोस्तों, रेफ्रिजरेटर की 100% इंफॉर्मेशन की अभी हमारी कंप्लीट वीडियोस चल रही हैं। 13 वीडियो मैंने इससे पहले बनाया हुआ है। अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर दिया बटन के ऊपर क्लिक करें और सबसे पहले आप उन वीडियोस को देख लें जिसके अंदर की मैंने इस रेफ्रिजरेटर की सर्किट डायग्राम, रेफ्रिजरेशन साइकिल और इसमें उपयोग होने वाले जितने भी कंपोनेंट्स हैं उसका क्या फंक्शन है, कैसे ये काम करती है, इन सारी चीजों को मैंने बताया हुआ है। पिछली वीडियोस के अंदर मैंने इससे इसके खराब पुराने कंप्रेसर को रिमूव करके दिखाया था। आज की इस वीडियो में मैं इसके अंदर एक न्यू कंप्रेसर डालने वाला हूं। तो अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहें, इस वीडियो को अंत तक देखें। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो के अंत तक आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें ACNDC बाय नंदन चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, जैसा कि देख सकते हैं कि इस रेफ्रिजरेटर के बैक साइड से हमने ओल्ड कंप्रेसर को, इस कंप्रेसर को बाहर निकाला था और ये नया कंप्रेसर हम इसके अंदर डालेंगे। दोस्तों, जब कभी आप नया कंप्रेसर अपने रेफ्रिजरेटर के अंदर डालते हैं तो जैसा कि यहाँ में देख सकते हैं, यहाँ में 4 टर्मिनल बनी हुई है जिसके ऊपर की हमारी कंप्रेसर टाइट होनी है। तो ये हर रेफ्रिजरेटर में अलग अलग साइज से लगा होता है। जैसा कि आप कंप्रेसर के अंदर देख सकते हैं, यहाँ में एक होल यहाँ में है और एक होल इसके बगल में है। जैसा कि ये देख सकते हैं, एक होल यहाँ में है और एक होल यहाँ में है। चाहे तो आप अपने रेफ्रिजरेटर की जहाँ में होल बनी हुई है टर्मिनल की, उस हिसाब से आप इस रबर के कुशन को इधर या फिर इधर में लगा सकते हैं। ठीक है, कुल यही सिस्टम होता है। और जैसा कि एक होल आप यहाँ में भी देख सकते हैं, इसके अंदर भी है। तो जिस साइज का आपका टर्मिनल है उस हिसाब से इस रबर को अपने कंप्रेसर के अंदर लगाएं और फिर अपने रेफ्रिजरेटर के ऊपर इसे बैठा लें। तो सबसे पहले हम अपने इस कंप्रेसर को इस बॉडी के अंदर डालते हैं। जैसा कि देख सकते हैं, काफी अच्छी तरीके से हमारी कंप्रेसर बैठ चुकी है। जैसा कि देख सकते हैं, इसके बैक साइड में भी मैं अगर दिखाने की कोशिश करूं तो जैसा कि देख सकते हैं कि इस किनारे में भी बहुत अच्छी तरीके से ये बैठ गई है। अब इसे जहां में स्क्रू लगनी है वहां पे स्क्रू की मदद से, और जहां पे क्लिप लगनी है लॉक वाली, तो उसके हिसाब से आप इसे अच्छी तरीके से टाइट कर ले। जैसा कि यहाँ में देख सकते हैं, यहाँ पे 10 नंबर की स्क्रू लगनी है, तो इस स्क्रू से हम इसे यहाँ में टाइट करेंगे। ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं। जैसा कि इसके डिस्चार्ज लाइन के ऊपर हमने इस पाइप को, इस ट्यूब को मैंने इसके ऊपर ब्रिजिंग की हुई थी आपको इस कंप्रेसर की प्रेशर टेस्ट करने के लिए। लेकिन यहाँ में जैसा कि देख सकते हैं, इस रेफ्रिजरेटर के अंदर, इसके अंदर जो कंडेंसर लगा है, इसकी कुछ पार्ट बॉडी के नीचे के साइड में भी डाली हुई है बॉडी के अंदर। तो ये जो कंडेंसर है ये लोहे की कंडेंसर है, और लोहे और कॉपर की जॉइंट जो होती है वो बहुत ही थोड़ा सा परेशानी होता है वेल्डिंग करने में। और आपको वेल्डिंग करते समय खास तौर पर इस बात का ध्यान रखना होता है कि इसकी वेल्डिंग कॉपर की तरह बिल्कुल आराम से नहीं होती, थोड़ा सा इसके लिए आपको मेहनत करना होता है। तो अगर इस GI वाले पाइप को, यानी इस लोहे वाले पाइप को अगर डायरेक्टली हम कंप्रेसर के टर्मिनल के अंदर डालकर वेल्ड करते तो वेल्ड करने में परेशानी होती। तो यहाँ में एक कॉपर की ट्यूब ऑलरेडी लगी हुई है और इसके ऊपर भी हम एक कॉपर की ट्यूब को वेल्ड कर देंगे, जो ट्यूब होगी इससे थोड़ी सी बड़ी, ताकि वो इसके अंदर बड़ी ही आराम से आ जाए। तो इसके फिटिंग को आप देखें, जैसा कि अगर मैं इस ट्यूब को यहाँ से काट दूँ और यहाँ में मैं एक कॉपर की ट्यूब को वेल्ड कर दूं तो बड़ी ही आराम से वो ट्यूब हमारी इसके अंदर आ जाएगी। मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं। सबसे पहले हम यहाँ में इस ट्यूब को काट लेंगे। सबसे पहले हम यहाँ से इस ट्यूब को काटेंगे। ये आपके हिसाब से है, आप इसे अलग ढंग से भी कर सकते हैं। तो इसमें आपका बस इसमें जिस किसी भी तरीके से आप इन दोनों को आपस में कनेक्ट करना आपके लिए हो आसान, आप वो सा स्टेप इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई खास बात नहीं है कि मैं जैसे कर रहा हूँ ऐसे ही आपको भी करना ज़रूरी है, ऐसा कुछ भी नहीं है।
जिस तरह से आपकी ट्यूब बड़े ही आसानी से एक दूसरे में जुड़ जाए उस हिसाब से आप इसे जोड़ सकते हैं। जैसा कि देख सकते हैं हमने इसे यहाँ में काट लिया है। अगर मैं इसे यहाँ से काट दूँ तो मैं एक कॉपर की ट्यूब को इससे बड़ी ही आराम से कनेक्ट कर सकता हूँ, क्योंकि अभी जो ये हमारी GI वाली है तो ये इस पाइप की मोटाई और इस पाइप की मोटाई बिल्कुल बराबर है, तो इन दोनों को आपस में वेल्ड करने में हमें होगी परेशानी। मैं आपको थोड़ी सी करीब से दिखाने की कोशिश करता हूँ। दोस्तों यहाँ जो ये ट्यूब देख रहे हैं ये 316 की है, और ये हम जो है इसके अंदर 1/4 यानी क्वार्टर वाले पाइप को इसके अंदर यहाँ में कुछ इसके अंदर बड़ी ही आराम से डाल सकते हैं। अगर कंडेंसर की बात की जाए तो ये भी इसके अंदर, मैं इसे अगर थोड़ा सा स्विचिंग कर दूं तो ये इसके अंदर बड़ी ही आराम से इसके अंदर भी इसके ऊपर चली जाएगी और इसके भी ऊपर आ जाएगी, और इन ट्यूब की मदद से इन दोनों को हम आपस में बहुत अच्छी तरीके से जोड़ सकते हैं। सबसे पहले इस कॉपर को इस लोहे वाले पाइप में अच्छी तरीके से ब्रिजिंग कर लेंगे, फिर ये कॉपर के ट्यूब को और इस कॉपर के ट्यूब को जोड़ना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो इसे जोड़ने के लिए सबसे पहले हम इसे यहाँ से काट लेते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं ये 316 की ट्यूब है और ये भी 316 की ट्यूब है, और 1/4 वाले ट्यूब से हम इन दोनों को आपस में कनेक्ट करेंगे। इसके लिए हमने इसे भी काट कर थोड़ा सा छोटा किया है, और हमने यहाँ पे 1/4 वाले पाइप को ट्यूब को थोड़ा सा काट के और थोड़ा सा बेंड कर लिया है इसके हिसाब से। जैसा कि देख सकते हैं ये इसके अंदर बड़ी आराम से चली जाती है और ये इसके अंदर बड़ी ही आराम से कुछ इस तरीके से आ जाएगी, और हम इन्हें अच्छी तरीके से ब्रिजिंग कर देंगे। जैसा कि देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से ये ट्यूब। तो सबसे पहले इन दोनों को हमें वेल्ड करना होगा, इसलिए कि ये लोहे की पाइप है और ये कॉपर की ट्यूब है, तो इसे बड़े ही आराम से और अच्छी तरीके से इसे वेल्डिंग करनी होती है। इसकी वेल्डिंग की प्रोसेस थोड़ी सी अलग होती है, ये चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा। और इन दोनों को ब्रिजिंग करना बिल्कुल आसान होता है, इसे आप बड़ी आराम से ब्रिजिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपने देखा कि कंप्रेसर की फिटिंग करते हुए डिस्चार्ज लाइन का मैंने ध्यान रखा कि ये दोनों आपस में अच्छी तरीके से कनेक्ट हो जाए, कोई परेशानी ना हो। और जैसा कि यहाँ में देख सकते हैं ये सेक्शन वाली लाइन है, ये बिल्कुल जगह पे ही है, ये बड़ी आराम से इसके अंदर आ जाएगी। जैसा कि अगर मैं इसे थोड़ा सा मोड़ूँ तो ये आराम से इसके अंदर आ जाएगी। जैसा कि देख सकते हैं ये इसके अंदर चली गई, तो हमारी सेक्शन भी बिल्कुल जगह पे आ गई, डिस्चार्ज भी जगह पे आ गई, और यहाँ पे चार्जिंग लाइन लगनी है, उसके साथ कोई ख़ास प्रोसेस नहीं होता। तो ये लगाना बिल्कुल आसान है। यहाँ पे 10 नंबर की ट्यूब लगती है, 10 नंबर की बोल्ट लगती है, तो 10 नंबर की बोल्ट से इसे अच्छी तरीके से टाइट कर लें। यहाँ में लॉक लगती है, लॉक लगा सकते हैं, और पीछे के साइड में भी जो बोल्ट जिस हिसाब का हो, लॉक हो बोल्ट हो, आप उसे अच्छी तरीके से टाइट कर लें। यहाँ में इसे ब्रिजिंग करने के लिए आपको एक बार कंप्रेसर को रिमूव कर लेना चाहिए, क्योंकि अभी जो आप इसके ऊपर ब्रिजिंग करेंगे तो उसकी हीट काफ़ी ज़्यादा होगी, आपको उतना स्पेस भी नहीं मिल पाएगा जिससे कि आप इसकी ब्रिजिंग अच्छी तरीके से कर पाए। वैसे इस कंडीशन में भी ब्रिजिंग करना कोई ख़ास टफ काम नहीं है, आप इसे कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप हीट जनरेट करके आप इसकी ब्रिजिंग कर सकते हैं, कोई ख़ास परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप कंप्रेसर को रिमूव कर देते हैं तो भी आपके लिए वेल्डिंग करना काफ़ी आसान हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं इस ट्यूब को थोड़ा बहुत इधर उधर करके इसकी ब्रिजिंग की जा सकती है, लेकिन अगर हम कंप्रेसर को निकाल देते हैं तो बड़ी आराम से हमारी ये ब्रिजिंग हो जाएगी।
तो दोस्तों इस तरीके से आपने देखा कि कंप्रेसर को फिटिंग करते समय आपको चार्जिंग और डिस्चार्ज लाइन का खास तौर पर ध्यान रखना होता है कि इसको लगाने में कोई कठिनाई ना हो। जिस तरीके से आपने देखा बहुत स्मार्ट तरीके से ये इसके अंदर आ चुकी है। हमारी सेक्शन लाइन भी बड़े ही आराम से इसके अंदर आ चुकी है। तो इन बातों का ध्यान रखना होता है। अगर आपके कंप्रेसर की जो होल है, ये होल है, यहाँ में 3 होल है, इन तीनों होल में से कोई होल में आपकी टर्मिनल जो कोई भी आपकी बॉडी है रेफ्रिजरेटर की, उसके अंदर अगर कंप्रेसर फिटिंग नहीं हो रही है तो जिस हिसाब से कंप्रेसर के अंदर जगह बनी हुई है उस हिसाब से ड्रिल मशीन से आप इसके ऊपर होल बनाकर नट बोल्ट लेकर अच्छी तरीके से कंप्रेसर को टाइट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि हमारी ये बनाई वीडियो आपको पसंद आई और इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला। दोस्तों हमारी वीडियो अगर आपको आती है पसंद तो प्लीज़ लाइक करें और आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। नेक्स्ट वीडियोज़ के अंदर हम इसके आगे की प्रोसेस देखेंगे। तो दोस्तों लेते हैं इस वीडियो से विदा, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय, अपना ध्यान रखिएगा। सब्सक्राइब करें ACNDC बाय नंदन चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्निकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।